इस पक्षी ने तो मेरा दिमाग ही हिला डाला। ऐसी पक्षी मैंने पहले कभी नहीं देखी, जिसके आगे एक हाथी जैसा सूंड है और ऐसी अजीब सा बेल जैसा साउंड निकलता है और इसकी बेल की साउंड 125 डेसिबल तक डीप होती है। इस अजीब सी पक्षी का नाम है बेलबर्ड। बेलबर्ड को उसकी यूनिक और मेलोडियस कॉल के लिए जाना जाता है, जो एक घंटी की तरह साउंड देती है। ये परिंदे बेसिकली सेंट्रल और साउथ अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है। ब्राजील के अमेज़न जंगलों में ये पक्षी सबसे ज्यादा देखा जाता है। ब्रीडिंग सीजन के दौरान इसकी कॉल और भी प्रोमिनेंट हो जाती है। ये कॉल मेट्स को अट्रैक्ट करने और टेरिटोरी एस्टेब्लिश करने के लिए यूज होती है और इसके फेस के ऊपर लटकते हुए सूंड ब्रीडिंग के टाइम पे मादाओं को अट्रैक्ट करने के लिए काम आता है।